गाँव से दूर एक बड़ा सा जंगल था उस जंगल में एक नन्ही सी चिड़िया रहती थी वो सबके साथ मिलजुल कर और इसने से रहती थी उसी के पास वाले पेड़ पर एक टेटे नाम का तोता रहता था वो अपने पेड़ पर ही एक सुंदर सा घोंसला बनाकर उसमें रहता था उसी जंगल में एक बड़े से पेड़ पे काला सा कौवा रहता था वो बहुत ही झगड़ेलू और दुष्ट था कुछ दिनों बाद नन्ही चिड़िया ने एक सुंदर सा प्यारा सा घोंसला बनाया और उसमें खुशी खुशी रहने लगी कुछ समय बाद उसके छोटे छोटे प्यारे से तीन बच्चे हुए तुम सबको देख कर मुझे बहुत खुशी मिलती है इतना बोलकर वहाँ से खुशी खुशी बच्चों के लिए दाना चुगने चली जाती है उसी बीच चिड़िया को झगड़ेलू और दुष्ट कौवा दिखाई देता है क्या हुआ नन्नी चिड़िया आज सुबह सुबह कहाँ जा रही हो हाँ कौआ भैया मेरे छोटे छोटे तीन प्यारे से बच्चे हुए हैं उनके लिए दाना चुगने जा रही हूँ कौआ बोला जाओ जाओ नन्नी चिड़िया बारिश आने वाली है तुम्हारे तीनों बच्चे भीग जाएंगे इतना बोलकर वहाँ वहां से कौआ चला जाता है कौए को जाता देख तोता बोलता है क्या हुआ कौवा भाई नन्नी से क्या बातें कर रहे थे सुबह सुबह कौवा चिड़िया की बुराई करते हुए बोला तोता भाई वो बोल रही थी जो टोटल दाना चुक कर लाता है वो हमारे बच्चों के खाने के लायक नहीं इसलिए हम आज जंगल में दाना चुगने जा रहे हों इतना सुनकर तोता आग बगुला और गुस्से से लाल हो गया ये सब झूठी बातें बोलकर कौवे ने तोते को भड़का दिया और तोता बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गया और गुस्से से तोता बोला इतनी घमंडी नन्नी चिड़िया है मुझे पता ही नहीं था उसको तो आप सबक सिखाना ही पड़ेगा फिर क्या तोता और कौवा मिलकर उसके घोंसले के पास जाते हैं कौवा काम करो इसके तीन बच्चों को एक एक करके चलो मार डालते हैं अरे नहीं तोता ऐसा करोगे तो इसकी चिड़िया माँ आ जाएगी एक काम करो इसके घोंसले को ही पलट देते हैं और चिड़िया का घोंसला गिराकर वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं तभी उसके तीनों बच्चे ज़मीन पर गिर जाते हैं और एक बच्चे की आँख पर बहुत ज्यादा चोट आ जाती है थोड़ी देर बाद बारिश होने लगती है उसी बीच उनकी माँ नन्ही चिड़िया आ जाती है और अपने घोंसले को जमीन पर गिरा दे रोने लगती है तभी उसके एक बच्चे की आवाज आती है इतना सुनकर चिड़िया अपने बच्चों के पास जाती है और उनको उठाकर घोंसले में फिर से रख देती है ये सब कारनामा देखकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है तभी बारिश और तेज होने लगती है और उसके बच्चे ठंड के मारे कांप रहे होते हैं ठंड के कारण उसका एक छोटा बच्चा मर जाता है ये देखकर चिड़िया जोर जोर से रोने लगती है काश मैंने भी अपना अच्छा घोसला और मजबूत बनाया होता तो मेरे बच्चे बारिश में नहीं भीगते और सुरक्षित रहते कुछ देर बाद बारिश थम जाती है बारिश जाने के बाद नन्ही ने एक नया घोसला बनाया और अपने दोनों बच्चों के साथ खुशी खुशी रहने लगी कुछ दिनों बाद तोता और कौवा कहीं साथ में जा रहे थे तेज हवा चलने लगती है तेज़ हवा चलने के कारण तोता और कौवा अपना रास्ता भटक जाते हैं और एक पेड़ से जा टकराते हैं पेड़ से टकरा कर कौवा और तोता ज़मीन पर गिर जाते हैं ज़्यादा चोट आने के कारण तोता मर जाता है और कौवे का दोनों पैर टूट जाता है तो भाई जैसी करनी वैसी भरनी